वाली बढ़िया सी डिश। तो जो डिश है उसका नाम मैं तो नहीं बताऊंगी, वो आपको एक छोटा सा प्राइस आपको एंड में पता चलेगा। तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज वर्षा एंड टुडे वी आर गोइंग टू नो वन न्यू रेसिपी। चलिए देख लेते हैं इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है। आइए, ये है, मैं तो दोनों देख के कंफ्यूज हो गई। मम्मा प्लीज हेल्प। Maida, this is maida and this is corn flour. Oh, you know guys, it's maida and it's corn flour and it's shrimps शेजवान फ्राइड राइस मसाला। ये कोई भी कंपनी का शेजवान मसाला ले लीजिए और ये हमें टेस्ट ऐड करने में हेल्प करता है। और चलिए वेजिटेबल्स की ओर बढ़ते हैं। ये है कैप्सिकम, ये है कैरेट्स, ये है अनियन, ये है कैबेज और ये है जिंजर गार्लिक का, ये है शेजवान सॉस, ये है विनेगर, ये पानी में सब कुछ ये विनेगर है और ये है सोया सॉस। तो अब हम चॉप करके वापस आ चुके हैं। अब हम इसमें बाकी इंग्रेडिएंट्स मिक्स करते हैं। आइए, 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर और 2 चम्मच मैदा। मैंने आधा लिया था तो इसलिए मैंने 1 चम्मच और डाला। आप पूरा भर के चम्मच डालिएगा। अब मैदे डालिए।